हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू एसएससी कोचिंग सेंटर। दोस्तों, आज की वीडियो में बात करेंगे रीजनिंग के इंपॉर्टेंट प्रश्नों की। उन प्रश्नों की बात करेंगे जो सभी एग्जाम्स में पूछे गए हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, पहला प्रश्न है आपका 3/2 रेशियो 13, मतलब 3/2 का रिलेशन आपको कितने से बनाना है? 13 से। और वहीं पर 4/5 का रिलेशन आपको यहाँ पर बनाना होगा। कहने का मतलब यह है जो रिलेशन यहाँ पर बनेगा वही रिलेशन से आपको ये वाली संख्या फाइंड करनी है। अब देखिए, यहाँ पर 3/2 से आप 13 कैसे बना सकते हैं? सबसे पहले तो मैं यही कहूँगा कि आप इस प्रश्न को एक बार खुद से करके देखिए। ठीक है, एक बार खुद से करके देख लेंगे तो आपकी प्रैक्टिस हो जाएगी। प्रैक्टिस वही लोग करते हैं जो रेगुलर पढ़ते हैं, और प्रैक्टिस करने से आपके दिमाग में एक कंसेप्ट जरूर बैठ जाता है कि एक बार अगर आपने कोई सवाल कर लिया तो उसे आप दोबारा भी कर सकते हैं। अगर आपने किसी सवाल की प्रैक्टिस ही नहीं की है तो फिर आप उस सवाल को कैसे करेंगे? कोई भी सवाल क्यों ना हो, अगर मैं इस सवाल की बात करूं, मैं इस सवाल का आंसर आपको बता दूंगा, लेकिन जब तक आप एक बार इस प्रश्न को खुद से नहीं कर लोगे तो उसके बाद क्या होगा, भूल जाएंगे आप। एक बार आपने खुद से कर लिया तो कंसेप्ट आपके दिमाग में रह जाएगा, अगर खुद से नहीं किया तो भूल जाएंगे। ये बात पक्की है। और यही बात स्टूडेंट को सबसे ज़्यादा परेशान करती है कि सर हम आपकी वीडियो देखते हैं लेकिन भूल जाते हैं। भूलने का कारण यही है कि आप प्रैक्टिस नहीं करते हैं। अगर आप प्रैक्टिस करेंगे प्रत्येक क्वेश्चन की, जो क्वेश्चन हमने कराए हैं आप उन प्रश्नों की प्रैक्टिस करेंगे तो उसके बाद एक बार फिर बुक से क्वेश्चन सॉल्व करके देखना, आपसे क्वेश्चन जरूर सॉल्व होगा। अगर नहीं हो पाया तब हमको बताना, लेकिन सिर्फ और सिर्फ देखने से ही अगर आप क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे बिना प्रैक्टिस किए तो फिर सवाल गलत होगा। बात आगे दोस्तों समझ में? इसलिए इम्पोर्टेंट है सबसे ज़्यादा क्या? प्रैक्टिस। प्रैक्टिस सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। अब देखिए, यहाँ पर प्रश्न क्या कह रहा है कि 3/2 का रिलेशन 13 से है। अब जो बच्चे प्रैक्टिस करते हैं उन लोगों ने इसका आंसर अभी तक कमेंट कर दिया होगा कि सर इसका आंसर ये है। देखिए कैसे, 3/2 से क्या बनाना है? 13। ठीक है, 3/2 से। अब यहाँ पर ऊपर क्या है दोस्तों? 3। अगर मैं क्या करूँ, 3 का भी स्क्वायर कर दूँ, बटे में क्या है 2, मैं क्या करूँ 2 का स्क्वायर कर दूँ और दोनों को प्लस। 3 का स्क्वायर कितना 9, प्लस 2 का स्क्वायर कितना 4, दोनों को जोड़ेंगे कितना आ जाएगा 13। आ गया आंसर। मैं पहले ही कह रहा था जो लोग प्रैक्टिस करते हैं उन्होंने अभी तक इसका आंसर कमेंट कर दिया होगा, लेकिन जो प्रैक्टिस नहीं करते हैं वो नहीं कर पाए। अब यहाँ पर भी वही करना है। यहाँ पर क्या किया हमने, ऊपर वाली संख्या नीचे वाली संख्या दोनों का स्क्वायर करके जोड़ा है, तो यहाँ पर भी स्क्वायर करके जोड़ देंगे। तो 4 का स्क्वायर करेंगे, ठीक है, और 5 का स्क्वायर करेंगे, दोनों को जोड़ देंगे। 4 का स्क्वायर 16 प्लस 5 का स्क्वायर कितना आ जाएगा 25, और 16 और 25 जब दोनों को जोड़ेंगे कितना हो जाएगा? ये हो जाएगा 41। ये आपके प्रश्न का आंसर हो गया, सी ऑप्शन। तो आज के बाद आपको क्या करना है? प्रैक्टिस करनी है। गणित का प्रश्न हो चाहे रीजनिंग का प्रश्न हो, कोई भी प्रश्न हो, वो प्रैक्टिस ही मांगता है। खूब प्रैक्टिस कीजिए। आपके एग्ज़ाम के लिए भी 1 महीने का समय है, 2 महीने का समय है, चाहे आप किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हों, प्रैक्टिस ज़रूरी है। प्रैक्टिस नहीं कर पाएंगे तो आप क्वेश्चन को भी नहीं कर पाएंगे, भूल जाएंगे। चाहे कितनी भी पढ़ाई आपने की हो वो आप भूल जाएंगे अगर प्रैक्टिस करना आपने बंद कर दिया तो। ठीक है दोस्तों, यही मैं कहना चाहूँगा, प्रैक्टिस कभी भी बंद मत करना, प्रैक्टिस करते रहिए। ठीक है दोस्तों, अब देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है 11 से क्या हो रहा है 13, और 17 से क्या हो रहा है क्वेश्चन मार्क। 11 से अगर आप 13 पे आएंगे कितना प्लस हो रहा है? आप कह देंगे सर 2 प्लस हो रहा है। अगर 17 से यहाँ पर आपने 2 प्लस किया 13, 17 में भी 2 प्लस कर देंगे, कितना हो जाएगा 17 2 19, और पहला ऑप्शन कर देंगे आप सही। तो ये सही नहीं है, ये गलत है। आप कहेंगे सर गलत कैसे है? आपने 11 में 2 जोड़ा 13, 17 में भी 2 जोड़ेंगे 19, 19 ऑप्शन में दे रखा है, सही क्यों नहीं है? अब मैं आपको बताता हूँ सही क्यों नहीं है। इसमें आप अगर संख्याओं को ध्यान से देखेंगे तो आपको पता चलेगा इसमें जो यूज हो रहा है वो क्या यूज हो रहा है। आप कहेंगे प्राइम नंबर। जो लोग प्राइम नंबर नहीं जानते यहाँ समझ लीजिए क्या यूज हो रहा है दोस्तों, प्राइम नंबर यूज हो रहा है। ठीक है, प्राइम नंबर क्या होते हैं? अब कुछ लोगों को ये नहीं पता प्राइम नंबर, तो मैं आपको बता दूं। प्राइम नंबर जैसे कि यहाँ पर क्या है 11, तो 11 एक ऐसी संख्या है या तो स्वयं 11 से डिवाइड होगी या फिर 1 से डिवाइड होगी, और किसी भी संख्या से डिवाइड नहीं हो सकती। वो होते हैं आपके प्राइम नंबर। प्राइम नंबर को हिंदी में कहते हैं अभाज्य संख्या। ठीक है, अभाज्य संख्या।
प्राइम नंबर को हिंदी में क्या कहा जाता है? अभाज्य संख्या। अभाज्य संख्या वो होती है या तो स्वयं से डिवाइड हो या फिर 1 से और किसी भी संख्या से डिवाइड ना हो। 13 की मैं बात करूंगा, 13 भी किससे डिवाइड हो सकता है? या तो 13 से या फिर 1 से। 17 भी ऐसी संख्या या तो 17 से डिवाइड होगी या 1 से और किसी संख्या से डिवाइड नहीं होगी। जैसे कि मैं और कोई संख्या ले लूँ, भाज्य संख्या। भाज्य संख्या अगर मैं समझाऊँ, मान लीजिए कोई संख्या 20 है, तो 20 से भी डिवाइड हो जाएगा। क्लियर? और ये 20 आपका दोस्तों 1 से भी डिवाइड हो जाएगा। और मैं 20 की बात करूँ, ये 20 5 से भी डिवाइड हो जाएगा। और ये 20 दोस्तों आपका 4 से भी डिवाइड हो जाएगा। तो ये 20 क्या है? अभाज्य संख्या नहीं है। अभाज्य संख्या तो वो होती है जो या तो स्वयं से डिवाइड हो या फिर 1 से और किसी से डिवाइड ना हो। क्लियर है? तो यहाँ पर 19 आपका आंसर नहीं होगा। अब देखिए, समझिए यहाँ पर क्या सीरीज है। 11 के बाद में अगली संख्या प्राइम नंबर क्या आती है? 13। 11 के बाद में अगली प्राइम नंबर संख्या आती है 13। और 17 के बाद में अगली प्राइम नंबर संख्या कौन सी आती है? 23 आती है। कौन सी आती है दोस्तों? 23 आती है। बी ऑप्शन सही हो जाएगा। अब देखिए, 29 भी एक प्राइम नंबर है और 13 भी एक प्राइम नंबर है। ये 3 यहाँ पर प्राइम नंबर दे रखे हैं, लेकिन हमें क्या आंसर आएगा? जब 11 के बाद वाली संख्या दे रखी है यहाँ पर, तो यहाँ पर भी 17 के बाद वाली, तो 17 के बाद वाली कौन सी हो जाएगी? 23। ये आपका आंसर हो जाएगा। एक और चीज़ समझिए इसमें, देखिए क्वेश्चन कभी कभी ये भी पूछा जाता है कि 1 से लेकर 100 तक कितनी प्राइम संख्या होती है, कितने प्राइम नंबर होते हैं 1 से लेकर 100 तक। तो मैं आपको बता दूं, 1 से लेकर 100 तक टोटल प्राइम नंबर होते हैं 25। ये प्रश्न पूछा जाता है कि 1 से लेकर 100 तक कितनी प्राइम संख्या होती हैं, कितने प्राइम नंबर होते हैं, तो 25 ही आज का आंसर है। अगर पूछ ले कि 1 से लेकर 50 तक कितने होते हैं, तो 1 से लेकर 50 तक होते हैं दोस्तों 15। ठीक है। कभी कभी ये भी पूछा जाता है कि 51 से लेकर 100 तक कितने प्राइम नंबर होते हैं। अब सीधा सीधा बता दी, जब 1 से लेकर 100 तक 25, 1 से लेकर 50 तक 15, 1 से लेकर 50 तक 15 हैं, तो 51 से लेकर 100 तक कितने होंगे? आप सीधा सीधा बता देंगे कि 51 से लेकर 100 तक कितने होंगे? 10 होंगे। तो ये 3 प्रश्न भी पूछे जाते हैं, इन चीज़ों को भी आप याद रखिएगा। ठीक है दोस्तों, अब देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है 235 का रिलेशन 30 से है, तो 357 का रिलेशन क्या बनेगा? ऐसे प्रश्न कभी भी हों तो उन्हें सबसे पहले क्या तरीके सोल्व करते हैं? पहले तो बड़ी संख्या है, बाद में छोटी। तो क्या करते हैं कि यहाँ पर जो संख्या है उनका आपस में मल्टीप्लाई, जैसे 2 गुणे 3 गुणे 5, 2 गुणे 3 गुणे 5 क्या होगा? 2 त्रिका 6, 6 25 30 आ गया, 30 आ गया। वही यहाँ पर कीजिए 3 गुणे 5 गुणे 7, 3 25 15, 15 सत्ते कितना होता है? 105। तो आपका आंसर कितना आ जाएगा? 105। किस ऑप्शन में है? सी ऑप्शन में 105 दे रखा है, ये आपका आंसर हो जाएगा। क्लियर होगी दोस्तों बात? तो ऐसे प्रश्न को करने का जो तरीका है उसे आप समझिए और एक बार फिर से प्रैक्टिस कीजिए अपने आप, तब आपको दिमाग में बैठेगा। अब देखेंगे अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है 144 का रिलेशन 12 से है, तो 361 का रिलेशन क्या बनेगा? अब स्टूडेंट यही तो चाहता है कि इतने आसान आसान प्रश्न हमको मिल जाएं। एक प्रश्न दोस्तों ये आपका आसान भी है, जैसे 144 का रिलेशन 12 से है। 144 का रिलेशन दोस्तों कितने से है? 12 से। अब सीधा सीधा पता है कि 12 का स्क्वायर 144 होता है, मतलब 12 का स्क्वायर यहाँ पर दे रखा है, तो यहाँ पर देखेंगे 361 क्या है? ये भी स्क्वायर है। 361 क्या है दोस्तों? ये भी स्क्वायर है, लेकिन कितने का होता है? अब आपको स्क्वायर मालूम है तो आप डायरेक्ट बता देंगे, नहीं पता कितने का स्क्वायर होता है तो आप उसे करेंगे और करने में बहुत समय खर्च हो जाएगा। तो समय की बचत के लिए क्या करना, आपको स्क्वायर क्यूब याद रखने हैं। तो 361 किस संख्या का स्क्वायर होता है? 19 का स्क्वायर होता है। आप डायरेक्ट बता देंगे यहाँ कौन सी संख्या आ जाएगी? 19 आ जाएगी। 19 डी ऑप्शन में दे रखा, सही आंसर हो गया। इसलिए मैं बार बार कहता हूँ आपको स्क्वायर और क्यूब याद होने चाहिए, इनको आप याद कर लीजिए। ठीक है दोस्तों, अब देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है आपका 5 का रिलेशन 24 से है, तो 7 का रिलेशन क्या बनेगा? अभी अभी दोस्तों मैंने आपसे एक बात कही थी कि अगर आपको स्क्वायर याद है और क्यूब याद है तो आप संख्याओं को पहचान करके बहुत ही कम समय में आंसर कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर क्या है? 24, और आपको पता है कि यहाँ पर 5 है, तो 5 का स्क्वायर कितना होता है? 25, और 25 में से अगर आप 1 माइनस कर देंगे तो आपको मिलेगा 24। ये 24 मिल गया। तो ये जो संख्या है किसके पास है? 5 के स्क्वायर के पास में है, उसमें से 1 माइनस करना है। उसी तरीके से यहाँ क्या दे रखा है? 7, तो 7 का स्क्वायर करेंगे कितना? 49। यहाँ -1 किया तो यहाँ भी -1 करेंगे, 49 में से 1 गया 48। पहले ही ऑप्शन में 48 है, तो 48 आपका सही आंसर हो गया। क्लियर होगी दोस्तों बात? अब देखेंगे अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है 6 का रिलेशन 9 से है, तो 36 का रिलेशन क्या?
अब देखिए यहाँ पर बहुत ही अच्छा प्रश्न है, ऐसा प्रश्न है जिसको सीखने की आपको सबसे ज़्यादा ज़रूरत है। देखिए ज़रूरी नहीं है कि हमेशा इन दोनों का ही रिलेशन बनेगा, ऐसी कोई ज़रूरत नहीं है। अगर इन दोनों का रिलेशन नहीं बनता है तो आप क्या करेंगे, पहली संख्या का इससे भी बना करके देख लेंगे। जब इनका रिलेशन नहीं बनेगा तो आप इसका रिलेशन जब इससे बनाएंगे तो सीधा सीधा आपको क्या दे रखा है कि 6 का स्क्वायर कितना, 36। ठीक है, 6 का स्क्वायर 36 दे रखा है। उसी तरीके से आप क्या करेंगे, फिर 9 का रिलेशन बनाएंगे इससे, तो 9 का स्क्वायर करेंगे तो 9 का स्क्वायर कितना होता है, 81। तो यहाँ पर जो संख्या आएगी वो क्या हो जाएगी, 81। 81 दे रखा, डी ऑप्शन में आंसर आ गया दोस्तों आपका आंसर। बिल्कुल भी प्रश्न में दम नहीं था अगर प्रश्न को आप समझेंगे तो। अगर यही सोचेंगे कि इन दोनों का ही रिलेशन बनाना है तो ऐसा नहीं है, इसका रिलेशन आप इससे भी बना करके देख सकते हैं, आंसर आ जाएगा। ठीक है, अब देखेंगे अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है आपका कि 13 का रिलेशन 31 से है तो 17 का रिलेशन क्या बनेगा। अगर आपके दिमाग में ये बात आ रही है कि 13, ठीक है ये 13 है, 13 को अगर आप रिवर्स लिख देंगे उल्टा तो 31 हो जाएगा। उसी तरीके से 17 है, 17 को आप रिवर्स लिख देंगे 71 हो जाएगा, और 71 आपके ऑप्शन में नहीं है। तो ये तरीका दोस्तों नहीं लगेगा, ये वाला तरीका नहीं लगेगा। ठीक है, अगर आप संख्याओं को ध्यान से देखेंगे तो आपको एक चीज़ नज़र आएगी जो मैंने आपको अभी बताई थी, बिल्कुल अभी इसी वीडियो में। क्या नज़र आएगा, देखिए 13 भी क्या है, एक प्राइम नंबर, 31 भी प्राइम नंबर, 17 भी प्राइम नंबर, तो यहाँ पर जो आएगा वो भी प्राइम नंबर होगा। इतनी बात तो क्लियर हो गई। लेकिन देखिए 13 के बाद में अगर आप 31 पे जाएंगे तो बीच में बहुत सारे प्राइम नंबर हैं 13 के बाद में, तो यहाँ पर x को छोड़ दीजिए। पहली संख्या का रिलेशन जब इससे सही नहीं बनना तो पहली का रिलेशन आप इससे बना दीजिए, जैसे हमने पिछले क्वेश्चन में देखा था। तो 13 के जस्ट अगला प्राइम नंबर 17 होता है, 13 के जस्ट अगला प्राइम नंबर 17। उसी तरीके से 31 है तो 31 के जस्ट अगला प्राइम नंबर क्या होगा, 31 के जस्ट अगला, तो आपको अगर पता है कौन सा होगा तो आप आंसर कर देंगे 37। 31 के बाद में दोस्तों 32 आता है, ये भी दोस्तों 16 से कट जाएगा और 1 से भी कट जाएगा और 32 से भी कटेगा। तो 16 से कट रहा है तो प्राइम नंबर तो वो होता है या तो 1 से कटे या सिर्फ स्वयं से कटे, लेकिन ये तो 16 से भी कट रहा है, 8 से भी कट जाएगा, 32 4 से भी कट जाएगा, तो ये तो कई संख्याओं से कट रहा है, ये तो प्राइम नंबर नहीं है। 32 के बाद में दोस्तों 33, ये तो 11 से भी कट जाएगा और 33 से भी कट जाएगा, 1 से भी, तो ये भी प्राइम नंबर नहीं। 34 है, 1 से कटेगा, 34 से भी कटेगा, 17 से भी कटेगा, तो ये भी प्राइम नंबर नहीं हुआ। 35 है, 5 से भी कटेगा, 7 से भी, 35 से भी, 1 से भी, ये भी प्राइम नंबर नहीं हुआ। 36 भी प्राइम नंबर नहीं होगा। लेकिन जो 37 होगा ना तो 2 से कट रहा है, ना 4 से, ना 6 से, 8 से, ना 5 से, ना 7 से, या तो सिर्फ 37 से कट रहा है या फिर स्वयं 1 से कट रहा है, तो 37 ही तो प्राइम नंबर हो जाएगा। तो आप अच्छे से समझ गए होंगे कि प्राइम नंबर कौन से होते हैं। ठीक है दोस्तों, अब देखेंगे अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है 3 है, 7 है, 49 है, यहाँ पर आएगा क्वेश्चन मार्क। मैंने दोस्तों आपको एक चीज़ क्या सिखाई, अगर इसका रिलेशन इससे नहीं बने तो आप इसका इससे बना करके देखेंगे। अगर इसका इससे नहीं बनेगा तो फिर इस वाली का संख्या का रिलेशन किससे बनाएंगे, इससे। लेकिन इसका इससे बनाने के लिए क्या है दोस्तों, यहाँ तो कोई संख्या ही नहीं है। ठीक है, कोई बात नहीं, जब इसका इससे बनाने के लिए संख्या नहीं है तो पहले इनका बना लो, बीच वाली का, इन बीच वाली संख्याओं का रिलेशन बन जाएगा, उसी तरीके से आप इनका बना लेंगे। तो 7 का रिलेशन 49 से कैसे बनेगा, तो आपको सीधा सीधा पता है कि 7 का स्क्वायर 49 होता है। अब आप कर सकते हैं, इसका स्क्वायर जब यहाँ पर दे रखा है तो यहाँ पर 3 का स्क्वायर आएगा, तो 3 का स्क्वायर करेंगे कितना जाएगा, 9। किस ऑप्शन में 9 है, आप कहेंगे सर डी ऑप्शन में 9 है, आंसर आ गया। आगे दोस्तों सभी की समझ में बात। अब देखेंगे अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है आपका 75 का रिलेशन 24 से तो 63 का रिलेशन क्या होगा। देखिए दोस्तों, ये प्रश्न मैं आपको एक बार करा चुका हूँ, लेकिन फिर से आ गया है तो एक बार और देख लीजिए। अगर पहले के वीडियो में आपने ये प्रश्न नहीं देखा था तो इस प्रश्न का लॉजिक आपको बहुत अच्छा लगने वाला है। देखिए कैसे, 75 का रिलेशन आपको 24 से बनाना है, तो 75 से 24 मतलब छोटी संख्या पे आ रहे हैं, तो छोटी आने के लिए, बड़ी संख्या से छोटी पे आने के लिए इतना तो कन्फर्म है कि माइनस करना पड़ेगा, तभी बड़ी संख्या से छोटी पे आ सकते हैं, तो माइनस करना पड़ेगा। तो माइनस क्या करेंगे, तो पहली संख्या है आप इसका स्क्वायर करेंगे, 5 है दूसरी संख्या उसका भी स्क्वायर करेंगे और दोनों का कर देंगे अंतर। तो 7 का स्क्वायर तो 49 होता है, माइनस 5 का स्क्वायर 25 होता है, 49 में से 25 घटा देंगे, कितना आएगा 24, तो आपको 24 मिल गया। वही यहाँ पर करेंगे, 6 है तो 6 का स्क्वायर, 3 है
3 का स्क्वायर दोनों का अंतर, 6 का स्क्वायर दोस्तों 36 माइनस 3 का स्क्वायर 9, 36 में से 9 घटा दीजिए, आंसर आ जाएगा 27। पहले ऑप्शन में 27 है तो ये आपका आंसर हो गया। ये प्रश्न मैंने पहले भी कराया था और अभी भी करा रहा हूँ क्योंकि लॉजिक अच्छा है प्रश्न का। ठीक है दोस्तों, उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको बहुत पसंद आया होगा। वीडियो अगर पसंद आया तो लाइक करें, दोस्तों में भी शेयर करें। यदि आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए और बेल आइकन का बटन भी दबा दीजिए दोस्तों। धन्यवाद।